ओए लल्लन, तेरा चेहरा क्यों है इतना लटका? क्या बताऊं शेरू, इन बिगड़े हुए ट्रैक्टरों ने दिया है जोर का झटका। क्यों, ऐसी क्या हो गई बात? जितनी भी मरम्मत करूं चलते ही नहीं, ना दो दिन ना दो रात। अरे छोड़ इन पुराने ट्रैक्टरों को, ये हमेशा हो जाएंगे फेल। इटली के नए सामे में ही है ताकत और तकनीक का असली मेल। वो कैसे? अरे इसमें बड़े बड़े गुण हैं भैया, बचाए हर किसान ढेर सारा रुपया। इसका 4 व्हील ड्राइव दे किसान को 4 हाथ, बिना रुके ये चलता रहे दिन रात। और इसके पावर ब्रेक में इतना जोर, बड़े से बड़ा पहलवान भी लगे कमजोर। अब बोझ खींचने में ये सब ट्रैक्टरों का बाप। इसकी सर्विसिंग करोगे तो किस्मत चमकेगी अपने आप। हाँ, सामे ने भुला दिया हर गम। अब हर किसान से कहूंगा, सिर्फ इसकी टेक्नोलॉजी में है असली दम।